छींक के आने के बाद छींकने वाले को अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए। हर किस्म की तारीफ़ अल्लाह ही के लिए है, और जो कोई छींकने वाले की जवाब को सुने तो उसको चाहिए कि वो कहे या रहमुकल्लाह, अल्लाह तुम पर रहम फरमाए। फिर जिसने छींक की थी वो छींक के जवाब में कहे यहदीकुमुल्लाहु व युस्लिहु बालकुम, अल्लाह तुम्हें हिदायत दे और तुम्हारा हाल दुरुस्त रखे। आमीन या रब्बल आलमीन।